नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका और हमारा यूट्यूब चैनल जिसका नाम है वर्ल्ड ऑफ बर्ड्स। तो चलिए इस वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि विंटर केयर का वीडियो है, ये विंटर केयर कैसे करनी है बर्ड की, पैरेट की, उसके ऊपर मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। हालांकि मैंने पहले भी एक वीडियो बनाया है, लेकिन इस वीडियो थोड़ा हटके होने वाला है। इस वीडियो में थोड़ा आपको अच्छे से पता लगेगा क्या करना है क्या नहीं करना है। मैं खुद करके बताऊंगा प्रैक्टिकल, और आपको दिखाऊंगा मैं किस तरह से अपने पैरेट को रखता हूँ विंटर्स में। और काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है ये, तो इस वीडियो को जो है आप एंड तक ज़रूर देखिए। विंटर केयर के ऊपर स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताने वाला हूँ किस तरह से ध्यान रखना है आपको अपने पैरेट का। दोस्तों, हालांकि एक वीडियो आने वाली है फुल डे रूटीन के ऊपर, पैरेट के किस तरह से उसका फुल डे रूटीन रखना है, किस तरह से उसका ध्यान रखना है, लेकिन आज का थोड़ा वीडियो जो है उसमें मैं आपको स्टेप बाय स्टेप थोड़ी चीज़ें बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, रात को सोने से पहले यानी कि 8 से 9 बजे के बीच जब थोड़ी आपको ठंड महसूस होने लग जाए, थोड़ी ठंड पड़ने लग जाए, उस समय जो है आपको पैरेट को जो है किसी भी मोटे कपड़े से ढक देना है। ऐसा नहीं करना है कि पूरा आप ढक दें, उसे थोड़ा सा इस तरह से ढकें कि थोड़ा वेंटिलेशन की भी उसमें जगह हो, ठीक है। और अगर ठंड बहुत ज़्यादा है तो आप 2-3 कपड़े एक साथ ढकें, क्योंकि पैरेट को बिल्कुल भी रात को अगर ठंड लगेगी, अगर उसे ठंड लगेगी रात को, तो वो परेशान हो जाएगा रात भर, और इससे क्या होगा कि हो सकता है वो बीमार हो जाए अगले दिन। तो इस चीज़ का आपको पूरा अपना ध्यान रखना है पैरेट का। नेक्स्ट जो चीज़ का आपको ध्यान रखना है वो ये है कि सुबह उठकर आपको जो है उसका कपड़ा हटाना है। तो उसका कपड़ा जब हटाएंगे आप, तो वो जल्दी ना हटाएं, थोड़ा लेट 8 बजे तक, 7-8 बजे सुबह आप उसका कपड़ा हटाएं जब धूप आ गई हो। और उसका कपड़ा हटाने के बाद उसको एक कटोरी में थोड़ा बॉइल्ड पानी, हल्का सा बॉइल, यानी बिल्कुल गर्म नहीं और बिल्कुल ठंडा नहीं, हल्का सा गर्म होना चाहिए, वो पानी आप उसके रख दें। और खाने के लिए कुछ भी ना रखें सुबह सुबह, उस टाइम पे खाने के लिए कुछ ना रखें, उसे पानी पीने दें और उसे धूप में रख दें आप, ठीक है। तो आप जैसा मेरे पैरेट को देख रहे हैं, मैंने उसे धूप में रख दिया है, और इस तरह से आप रख सकते हैं अपने पैरेट को धूप में। उसके बाद आपको क्या करना है कि जब वो पानी वगैरह पी ले, थोड़ी देर धूप हो जाए, तो आधे घंटे बाद आपको धूप में, आधे घंटे रखने के बाद आपको उसे कुछ खाने के लिए देना है। आप कुछ भी दे सकते हैं, आप फ्रूट दे सकते हैं, आप सीड्स दे सकते हैं, या फिर आप घर पे कुछ भी बना हो, रोटी वगैरह, वो चीज़ें दें, लेकिन कोई भी ऐसी ठंडी चीज़ ना दें जिससे पैरेट बीमार हो जाए। तो थोड़ा गर्म हो सके तो गर्म खाना दे, हल्का गर्म, इतना ज़्यादा गर्म भी नहीं, बहुत हल्का गर्म होना चाहिए। तो आपको एक चीज़ का और बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, विंटर में पैरेट को नहीं नहलाना है। आपको कोई ज़रूरत नहीं है खुद से नहलाने की। खुद से अगर आप नहलाएंगे तो हो सकता है पैरेट को ज़ुकाम हो जाए, सर्दी लग जाए। तो आपको खुद से उसे नहीं लेना है, आपको पानी रखना है हल्का सा बॉईल। अगर वो नहाना चाहेगा तो वो खुद नहा लेगा, अगर उसे सर्दी लग रही होगी हल्की हल्की तो वो नहीं नहाएगा। नहीं नहाएगा इसका मतलब ये है कि उसे जो है सर्दी लग रही है, और अगर नहा लेता है तो ठीक है, उसको इच्छा होगी उसकी तो नहाएगा। बाकी आपको खुद से नहीं नहलाना है उसे, वरना फिर चांसेस बढ़ जाते हैं कि पैरेट की हेल्थ कमज़ोर हो जाए वो थोड़ा, और उसकी हेल्थ ख़राब हो जाए। और विंटर्स में ही एक ऐसा टाइम है जब आप अपने पैरेट को ट्रेन कर सकते हैं, क्योंकि विंटर्स में क्या होता है, पैरेट को आप अपने उसके केस से जो है बाहर निकाल सकते हैं। उसके केस से बाहर निकालने के बाद आपको ना पंखा चलाना है ना कुछ चलाना है, जिससे क्या होगा कि आपको, जैसे गर्मियों में क्या होता है, हम पंखा बंद करना पड़ता है और ट्रेनिंग करते वक्त हमें खूब ज़्यादा गर्मी लगती है, लेकिन विंटर्स में ऐसा नहीं है। तो विंटर्स बेस्ट टाइम में अगर आपको अपने पैरेट को एक अच्छी ट्रेनिंग देनी है। और नेक्स्ट वीडियो जो एक पूरा डे, फुल डे रूटीन होने वाला है मेरे पैरेट का, और उसके बाद जो वीडियो आएगा वो बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो होने वाला है। मेरे हिसाब से किसी ने भी ऐसा वीडियो अभी तक नहीं बनाया है, तो वो वीडियो मैं अभी रिवील नहीं कर रहा हूँ, थोड़े दिनों बाद मैं आपको बताऊँगा खुद ही। तो ये चीज़ें हैं विंटर्स के लिए। और दिन के जो दिन में जब 1 या 2 बजे के करीब करीब भी आपको जो है उसे थोड़ा बॉईल पानी, हल्का सा बॉईल, और कुछ खाने के लिए जैसे नॉर्मल डाइट देनी है, इतना कोई ज़्यादा नहीं देना है दिन के समय। और शाम को जो है आपको, जैसे शाम होने लगती है, 4-5, 5-6 बजने लग जाती है,
जब थोड़ा जो है सूरज डूबने लग जाता है तो तब आप उसे जो क्या करें, ऐसी कई जगह ना लगें जहाँ पर हवा चल रही हो, ठंडी हवा चल रही हो। आप उसे घर के अंदर ही रखें मैक्सिमम टाइम, मैं ये कहूँगा। हाँ, आप बाहर रख सकते हैं धूप में, लेकिन धूप के अलावा अगर शाम हो रही है तो उसे आप केज के अंदर ही रखें और घर के अंदर रखें। और जो इसी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। और ये 2-3 चीज़ें हैं छोटी छोटी, अगर इन चीज़ों का आपने ध्यान रख लिया तो विंटर्स पैरेट के आराम से निकल जाएगी, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी, उसकी हेल्थ भी अच्छी रहेगी। और ये वीडियो आपको कैसा लगा एक बार जो है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल से नए तो सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि हमारा टारगेट है 50,000 सब्सक्राइबर्स का।